दोस्तों ये बूढ़ी औरत सभी दुकान में बारी बारी जाती है और वो सिर्फ खाली बोतल ही मांगती है और बेकार कागज मांगती है। इसी तरह वो डेली करती है और सभी दुकान से बोतल और कागज ले लेती है। दोस्तों फिर उस बूढ़ी औरत के साथ कुछ ऐसा होता है जिसे देखकर आपके भी आंखों में आंसू आ जाएगा। लेकिन उससे पहले अगर आप अपने माँ बाप की लंबी उम्र चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और कमेंट में माँ जरूर लिखना। तो दोस्तों उसे एक आदमी साफ पानी से भरा बोतल दे देता है। आगे एक छोटी सी बच्ची बोतल के साथ रुपया भी दे देती है। एक आदमी खाना देता है, फिर एक लड़की अपने शॉप में काम पे ही रख लेती है जिससे उसकी लाइफ अच्छी हो जाती है। दोस्तों ऐसे लोगों के लिए ही सही, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।